In this video, we'll derive expression for potential energy, then expression for total energy. Now, potential energy hoti kyun hai? Pehle ye samajhte hain. You know, when particles at a distance x, we know restoring force is directed towards the mean position. It is directed towards the mean position. All right. Now, but displacement, particle is happening, ka displacement ka hai, opposite to the mean position. So that means this work is taking place against the direction of the restoring force. This work is stored in the form of energy, and this energy is called potential energy. So let us consider, at any instant, particle is at a distance x from mean position, where restoring force F equal to minus kx, directed towards the mean position. Now suppose particle is given a very small infinitesimal displacement against the direction of restoring force, then you know work will be done. Work is given by dot product of force vector and displacement vector. There is a dot here, and you know A bar dot B bar is AB cos theta. So F bar dot dx bar will be F dx cos theta. Theta you can say is 180, because ye idhar displacement ka. So since theta is 180, cos 180 is minus 1, so therefore dw will be minus F into dx. F ke badle put minus kx, so dw will be minus of minus kx dx, so dw will be kx dx. Alright, this is small work done. We want to find out total work done. This total work done is nothing but potential energy. So total work done is potential energy is integration from 0 to x. Chota sa work for dx displacement. So total work from 0 to x will be 0 to x dw. That is 0 to x dw ke badle kx dx. And when you solve this integration, you will get half kx square. Math student will know how to do. PCB student will learn by heart. Therefore, potential energy will be half kx square. This equation is the equation of potential energy, which you have to learn by heart. But you know, k equal to m omega square. Even this can be written. Potential energy is half m omega square x square. Now, I want to know, suppose x is 0. Matlab particle kahan pe hai? Mean position pe. If I put x equal to 0, potential energy will be half k into 0 square. 0. When x is plus or minus, potential energy will be maximum equal to half k a square. Therefore, यहाँ पे मैंने छोटा सा ग्राफ बनाया है. देखो, x equal to 0 पे क्या होता? Potential energy is 0. Plus A और minus A पे क्या है? Potential energy is half k square. तो ग्राफ is varying like this. याद है, kinetic energy का ग्राफ ऐसा था, उल्टा था. Kinetic energy का ग्राफ उल्टा था. यानि कि ऐसे जा रहा था, if you remember. Right, ये थोड़ा सा. Something like this it was happening. And half k a square was same. Exactly k max भी क्या था? Half k a square. Anyway, this I will draw separate graph only to make it clear, but this is what is about potential energy. Now expression for total energy. What is total energy? Sum of kinetic energy and potential energy. Kinetic energy is what? Half k a square minus x square. We derived previously. Here a paper aapke samne. Half k a square minus x square. So this is what is half k a square minus. And potential energy, just now we derived half k x square. So टोटल एनर्जी में हाफ के कॉमन लिया तो अंदर क्या आएगा? ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर. दिस एंड दिस गेट्स कैंसल, दैट इज हाफ के ए स्क्वायर. बट व्हाट इज के? के इज एम ओमेगा स्क्वायर. तो हाफ एम ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर. लेकिन आई वांट यू टू लर्न बाय हार्ट, टोटल एनर्जी इज हाफ के ए स्क्वायर. नाउ मुझे एक बात बताओ, काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला था, आई कीप दिस पेपर वंस अगेन हियर. काइनेटिक एनर्जी के फॉर्मूले में यू नो इट वॉज डिपेंडिंग ऑन एज एक्स वैल्यू चेंज होता था तो काइनेटिक एनर्जी भी चेंज होती थी. मैक्सिमम एट मीन, जैसे मीन से मैक्सट्रीम की तरफ जाती तो धीरे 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 कम होके होके जीरो हो जाती थी. उसी तरह से पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू भी डिपेंड्स ऑन एक्स. मतलब क्या होता है, मीन पोजीशन पे जीरो, लेकिन जैसे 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 एक्सट्रीम पोजीशन की ओर जाती है उसकी वैल्यू बढ़ती जाती, जब तक कि हाफ के ए स्क्वायर एक्सट्रीम पे नहीं हो जाती. अब टोटल एनर्जी का फॉर्मूला देखो, हाफ के ए स्क्वायर या हाफ एम ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर. के इज कॉन्स्टेंट, फोर्स कॉन्स्टेंट, ए एम्पलीट्यूड इज कॉन्स्टेंट. दस टोटल एनर्जी विल नॉट चेंज, ओनली टोटल एनर्जी विल ऑलवेज रिमेन कॉन्स्टेंट. तो इसको हम लोग बोलते हैं, दस टोटल एनर्जी ऑलवेज रिमेन्स कॉन्स्टेंट, इट इज कंजर्व. इसको बोलते हैं दूसरे स्टाइल में, टोटल एनर्जी इन एस एच एम इज कंजर्व. मतलब काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी, पोटेंशियल एनर्जी चेंज होगी, लेकिन सम ऑफ काइनेटिक एंड पोटेंशियल ऑलवेज विल बी कॉन्स्टेंट, विल बी हाफ के स्क्वायर. ये ग्राफ से मैंने देखो यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है. दिस ग्राफ, ये ग्राफ, ये किसका है? काइनेटिक एनर्जी का. ये ग्राफ किसका है? पोटेंशियल एनर्जी का. और ये ग्राफ किसका है? टोटल एनर्जी का. कैन यू सी
काइनेटिक एनर्जी इज मैक्सिमम एट द मेन पोजिशन एंड जीरो इन द एक्सट्रीम पोजिशन. इसका याद रखने का मेथड क्या है मतलब, यू रिमेंबर वेलोसिटी जीरो इन द एक्सट्रीम पोजिशन, ऐसा मैंने केस बताया था. जब जहाँ पे वेलोसिटी जीरो होती है ऑब्वियसली काइनेटिक एनर्जी भी जीरो होगी. तो काइनेटिक एनर्जी जीरो कहाँ पे, एक्सट्रीम पोजिशन पे. मैक्सिमम कहाँ पे, मेन पोजिशन पे. व्हाट इज के ई मैक्स का फॉर्मूला, हाफ के ए स्क्वायर. पोटेंशियल एनर्जी ठीक उल्टा, पोटेंशियल एनर्जी इज मैक्सिमम एट द एक्सट्रीम पोजिशन, जीरो इन द मेन पोजिशन. वैल्यू कितना, हाफ के ए स्क्वायर. टोटल एनर्जी का तो पूछो ही मत, हर एक पॉइंट पे टोटल एनर्जी विल रिमेन सेम, इक्वल टू हाफ के ए स्क्वायर. एंड दैट इज द स्टोरी ऑफ पोटेंशियल एनर्जी एंड टोटल एनर्जी. एक बार फिर से ब्रीफ रिविजन मारता हूँ मैं. देखो, ये मेन पोजिशन थी एट अ डिस्टेंस एक्स, रिस्टोरिंग फोर्स इज माइनस के एक्स, वर्क डन बाय डिस्प्लेसमेंट डी एक्स, एफ बार डॉट डी एक्स बार दैट इज माइनस एफ डी एक्स, बट एफ इज माइनस के एक्स, माइनस क्योंकि कॉस वन इट इज माइनस वन, माइनस ऑफ माइनस के एक्स डी एक्स दैट इज के एक्स डी एक्स. पोटेंशियल एनर्जी इज एंटायर वर्क डन, इंटीग्रेशन जीरो टू एक्स डी एक्स, जीरो टू एक्स के एक्स डी एक्स दैट इज हाफ के एक्स स्क्वायर. दैट पोटेंशियल एनर्जी इज हाफ के एक्स स्क्वायर. के बदले एम ओमेगा स्क्वायर लिखो तो ये भी एक फॉर्मूला है. एट एक्स इक्वल टू जीरो मिनिमम, एट एक्स इक्वल टू प्लस और माइनस ए मैक्सिमम. दिस इज द ग्राफ ऑफ ये वाला ग्राफ है. ये ग्राफ किसका है, पोटेंशियल एनर्जी का. ऑलराइट, टोटल एनर्जी सम ऑफ काइनेटिक एंड पोटेंशियल. काइनेटिक एनर्जी हाफ के ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, पोटेंशियल एनर्जी हाफ के एक्स स्क्वायर, हाफ के कॉमन, अंदर ही सब कैंसिल होगा तो क्या आता है, हाफ के ए स्क्वायर दैट इज हाफ एम ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर. दस टोटल एनर्जी इज हाफ के ए स्क्वायर. टोटल एनर्जी ऑलवेज रिमेन्स कॉन्स्टेंट, दिट इज कंजर्वड इन एस एच एम. टोटल एनर्जी इज कंजर्वड इन एस एच एम बिकॉज इट्स वैल्यू विल नेवर चेंज. के ई विल चेंज, पी ई विल चेंज, बट सम उनका हमेशा सेम नंबर आएगा. तो दिस थिंग इज ग्राफ ऑफ काइनेटिक एनर्जी, दिस इज द ग्राफ ऑफ पोटेंशियल एनर्जी. मैक्सिमम वैल्यू तीनों का सेम है, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम, टोटल एनर्जी इज सेम, हाफ के ए स्क्वायर. इसको भूलना नहीं.